निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सर्वकार्येषु सर्वदा सर्वकार्येषु सर्वदा। आंगिकं भुवनं यस्य वाचिकं सर्ववाङ्मयं आहार्यं चंद्रतारादि तं नुम सात्विकं शिवं तं नुम सात्विकं शिवं तं नुम सात्विकं शिवं। नमस्कार। A very warm good evening to our distinguished, eminent and honorable dignitaries, invited guests, connoisseurs of arts and young aspiring percussionists and dancers. Ladies and gentlemen, I am your host, Darshan Satish Chandra Purohit, on behalf of Department of Tabla, Faculty of Performing Arts, the Maharaja Sayajirao University of Baroda, welcoming you to the monthly music concert to commemorate Professor Sudhir Kumar Saxena Janma Shatabdi Mahotsav in collaboration with Department of Dance, Faculty of Performing Arts, the Maharaja Sayajirao University of Baroda. On this 4th September 2022, Vikram Samvat 2079, Bhadrapad Shukla Ashtami. And we have blessings from our chief patron, Rajmata Shubhangini Raje Gaikwad, Honorable Chancellor Madam, the Maharaja Sayajirao University of Baroda, and our patron, Professor Dr. Vijay Kumar Srivastav, Honorable Vice Chancellor, the Maharaja Sayajirao University of Baroda. Sir has excused himself at this moment and he shall make an appearance later in the program when the performances take place, as also the chief guest of this evening, Madam Shalini Agrawal, IAS, Honorable Municipal Commissioner, Vadodara Municipal Corporation. She has excused herself. She had an urgent meeting this evening, so she can't make it for this program. So we have their best wishes and blessings. And now may I request the head Department of Tabla, Professor Gaurang Bhausar, and the Dean Faculty of Performing Arts, Dr. Rajesh Kelkar, to usher our other guest of honor, Pandit Harish Gangani, Srimati Jyotika Mahen, and Narayani Shah Madam. And I also request Shri Rakesh Modi to kindly come upon the stage, Head Department of Dramatics. And we also have with us Pragna ji, Pragna Sudhir Kumar Saxena. She has always been the guiding force behind all these programs since the celebrations began on 5th July, but before that the launching ceremony on 28th of April and all the programs since then. Before we venture upon the official program, we begin with the preliminaries of the Purvarang by lighting of the auspicious lamp, Deep Prajwalan. Asato ma sadgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrityor ma amritam gamaya. Lead us from ignorance to truth, lead us from darkness to light, lead us from death to deathlessness. The greatest gift we can give others is our prayers. And it is in our Indian tradition and culture that before we begin any new venture or set for any auspicious occasion, we offer our prayers and seek blessings of the Almighty. May I now request all the dignitaries to kindly come upon the stage and take their designated seats.
मैं सभी से गुजारिश करूंगा कि हम सभी अपने स्थान पर यूनिवर्सिटी सॉन्ग के लिए हमें वडोदरा ना विद्यापीठ ना सपना सारव नारा हमें ज्योत जलावी सृष्टि नावली सहसा सर्जन हारा हमें गरोदराना विद्यापीठ ना सपना सारव नारा हमें ज्योत जलावी सृष्टि नावली सहसा सर्जन हारा हमें गगन कुसुम कर धर नारा हमें मगन मगन थई पर नारा बात हमें दैन्य तिमिर ने हर नारा हमें वडोदराना विद्यापीठ ना सपना सारव नारा हमें ज्योत जलावी सृष्टि नावली सहसा सर्जन हारा श्री सयाजी विद्यापीठ ज्ञान दीप ने धर नारा श्री सयाजी विद्यापीठ ना ज्ञान दीप ने धर नारा सत्यम शिवम सुंदरम नो मंत्र अनंतर बहुत बहुत आभार। ये सुंदर यूनिवर्सिटी गीत की रचना लिखा गया प्रोफेसर चंद्रवदन चिमनलाल मेहता जो रंगमंच के एक बहुत ही बड़े गुरु रहे हैं और हमारी फैकल्टी से हमारी यूनिवर्सिटी से भी उनका नाता अनेक दशकों तक रहा। वैसे प्रोफेसर चंची मेहता जिनको प्यार से हम पुकारा करते थे। Welcoming the guest on the dais and I request Dr. Preeti Damle, Assistant Professor, Department of Dance, to honor and welcome Guru Ma Srimati Pragnaben Sudhir Kumar Saxena. With a floral bouquet, ladies and gentlemen, thank you. Now I request Dr. Kedar Mukadam, Assistant Professor, Department of Tabla, to honor and welcome Pandit Harish Ganganiji, former faculty member of the Department of Dance and a doyen of Kathak style at the Faculty of Performing Arts. Thank you, Harish ji. ये आशीर्वाद समझ करके ले लीजिए हरीश भाई। May I now request Dr. Smriti Vaghela, Assistant Professor, Department of Dance, to kindly honor and welcome Srimati Jyothika Mahenji, former faculty member, head of the Department of Dance at the Faculty of Performing Arts. Honoring with a shawl and then the memento. कल टीचर्स डे है तो ये बड़ा उपयुक्त है
कि स्टूडेंट अपने टीचर्स को ऑनर भी कर रहे हैं आज के दिन 4 तारीख को. थैंक यू. मैं नाउ रिक्वेस्ट डॉक्टर अमी पंड्या, असिस्टेंट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ डांस. तो मैं आप ही से फिर से गुजारिश करूंगा कि आप श्रीमती नारायणी शाह का स्वागत करें और उनका सम्मान करें. श्रीमती नारायणी शाह अगेन अ फैकल्टी मेंबर, फॉर्मर फैकल्टी मेंबर एट द डिपार्टमेंट ऑफ डांस. मैं प्रोफेसर गौरांग भावसार से निवेदन करूंगा कि वो हेड सॉरी डीन फैकल्टी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स डॉक्टर राजेश केलकर का स्वागत करें. और मैं गौरांग जी से ही निवेदन करूंगा कि वो हेड डिपार्टमेंट ऑफ ड्रामेटिक्स श्री राकेश मोदी जी का भी स्वागत करें. इन सभी हेड डीन सभी ने यूनिवर्सिटी को जो गौरव प्राप्त हुआ है ए प्लस ग्रेड से नैक ने सम्मानित किया है, तो उन सभी में इन सभी का बहुत बड़ा योगदान है. हम इसका सम्मान करते हैं और आदर करते हैं. अब मैं आमंत्रित करना चाहूँगा डॉक्टर स्मृति वाघेला स्वागत उद्बोधन के लिए. बहुत बहुत धन्यवाद दर्शन भाई. ये एक ऐसा अवसर है हमारे लिए जो कि कृतज्ञता का भाव लेकर आया है, और यही कृतज्ञता हम सब के बीच में हमेशा बहती है, और ये अलग अलग रूप में हमें सुअवसर प्रदान करती है. आज तबला विभाग के तरफ से नृत्य विभाग के लिए ये एक सुअवसर प्रदान हुआ है या हमें प्राप्त हुआ है कि प्रोफेसर सुधीर कुमार सक्सेना जी की जन्म शताब्दी महोत्सव के महायज्ञ में हमारे नृत्य विभाग की ओर से भी हमें योगदान देने का एक अवसर मिला है. मैं यहाँ उपस्थित सभी महानुभावों को, जो कि मेरे गुरुजन भी रह चुके हैं, हम सब के गुरुजन रह चुके हैं, ये मैं ज़रूर कहना चाहती हूँ, क्योंकि यहाँ पर जो पीढ़ी है शायद इनको नहीं जानती है. ये सभी जो मंचस्थ महानुभाव हैं वो सब यहाँ पर सालों तक अपनी सेवा देकर यहाँ से रिटायर हुए हैं, उन सभी को मैं सादर प्रणाम करती हूँ, आप सबका सादर अभिवादन करती हूँ. पंडित हरीश गंगानी जी, आदरणीय अम्मा जी, आपको मेरा सादर वंदन. श्रीमती ज्योतिका महन, श्रीमती नारायणी शाह, आप सबका मैं सादर अभिवादन करती हूँ. कला संकाय के डीन, जो कि हमारे विभाग अध्यक्ष भी हैं, पर एक संकाय के डीन के नाते मैं आपका स्वागत करती हूँ. सभी विभागीय अध्यक्ष जिन्होंने हमें शुभेच्छाएं भेजी हैं और आज हमारे बीच उपस्थित रह पाए हैं, वैसे श्री राकेश मोदी जी का भी मैं स्वागत करती हूँ. हमारी फैकल्टी के सभी सिंडिकेट सेनेट मेंबर्स ने भी अपनी शुभेच्छाएं भेजी हैं. हमारे आदरणीय वाइस चांसलर सर, जो अभी तक यहाँ उपस्थित नहीं हो पाए हैं, तथा हमारे ऑनरेबल म्यूनिसिपल कमिश्नर मिस शालिनी अग्रवाल जी ने भी अपनी शुभेच्छाएं भेजी हैं. साथ ही उपस्थित सभी आदरणीय गुरुजन और मेहमानों का मैं हृदय से स्वागत करती हूँ. आप विद्यार्थियों का भी मैं अभिवादन करती हूँ.
धन्यवाद। Thank you, Dr. Smriti Vakela. And now we have a couple of formalities to be done this evening. And before we do so, I would also like to invite Shri Amit Kumar Chaudhary, Assistant Professor, Faculty of Finance and Department of Tabla, and Professor Sudhir Kumar Saxena, Janma Shatabdi Mahotsav Committee, would like to honor you for all your efforts as far as the design making for this Janma Shatabdi Mahotsav is concerned. And may I request Ammaji, Guruma, Srimati Pragna Sudhir Kumar Saxena ji to honor Shri Amit Kumar Chaudhary. Thank you, Amit, for all your effort. And now we have as you all know that the first book was launched in the last program, and now we have today the book title launch ceremony of two more books which will be launched on 30th of November. And the title of the books are Bhartiya Lok Sanskriti Evam Lalit Kalayen, ek kitab ka naam, aur dusri kitab भारतीय लोक कलाकार. ये दो किताब 30 नवंबर को छपकर यहाँ पर उसका विमोचन होगा, और उसमें जो कोई भी इनवाइटेड आर्टिकल्स वगैरह अपना रिसर्च आर्टिकल्स पब्लिश करवाना चाहें तो यहाँ पर भेज सकते हैं. तबला विभाग, फैकल्टी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स, दी महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा, अत्यंत हर्ष और उल्लास के साथ नवंबर माह में प्रकाशित होने वाली पुस्तक भारतीय लोक संस्कृति एवं ललित कलाएं में अपने रिसर्च पेपर या चैप्टर को भाग बनाने के लिए इच्छुक शोधकर्ताओं, शिक्षकों और विद्यार्थियों का स्वागत करता है. ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है इस शताब्दी समारोह की कि इस दरमियान एक किताब ऑलरेडी छप चुकी है और दो किताबें और आनी शेष है, और उसके बाद भी अनेक प्रयोजन डिपार्टमेंट ऑफ तबला ने किया है, और उसके लिए इन्होंने करीबन 10 ISBN नंबर पहले से ही सुरक्षित कर लिए हैं. तो ज़ोरदार तालियों से हम इसका स्वागत करते हैं. और ये टाइटल लॉन्च जो होने जा रहा है उसका अनावरण अभी होने जा रहा है महानुभावों द्वारा. इच्छुक प्रतिभागी प्रस्तुत पुस्तक में निम्नलिखित उप विषय अथवा मुख्य विषय से जुड़े किसी अन्य विषय पर अपना मौलिक और अप्रकाशित लेख भेज सकते हैं. अनेक विषय है, भारतीय लोक संस्कृति तथा लोक साहित्य, भारतीय लोक कलाओं का परिचय, भारतीय लोक कलाओं का सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य, भारतीय लोक संस्कृति तथा पर्यावरण, भारतीय लोक कलाओं का स्थानीय संस्कृति के साथ अंतर संबंध, भारतीय लोक संस्कृति तथा लोक मान्यताएं, ऐसी अनेक विध जो सब थीम्स हैं उस पर आप अपने शोध पत्र या अध्याय चैप्टर्स भेज सकते हैं. बहुत सुंदर. भारतीय लोक कलाकार, ये दूसरी किताब जिसमें उपविषय हैं भारतीय लोक संस्कृति तथा कलाकार, भारत के स्वतंत्रता संग्राम में लोक कलाकारों का योगदान,
भारतीय लोक संस्कृति के विकास में साहित्यकारों का योगदान, लोक उत्सव तथा कलाकार, ऐसे अनेकविध विषय को लेकर ये किताब छपेंगी। तो बहुत पहले से आपको बता दिया जाता है और आप ज़रूर इसमें अपना लेख भेज सकते हैं। इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूँगा, हमारे पंडित हरीश गांगाणी जी से निवेदन है कि वो इस उपलक्ष में दो शब्द कहें, गुरु के चरणों में अपनी बात पेश करें, उनके जो संस्मरण है गुरु के साथ वो आज यहाँ हमारे सामने रखें। आप जहाँ चाहें। दर्शन तुम्हारा वाला, ये मेरा वाला। अच्छा हाँ, अच्छा ठीक, तुम्हारी आवाज अच्छी आती है तो मेरी भी आवाज अच्छी आ जाएगी। देखते हैं, ये संभल नहीं पा रहा यार। हाँ, ठीक है हाँ, बस आप आवाज़ बढ़ा दो यार। ठीक है, तो मैं बड़ा नसीब वाला हूँ कि गौरांग ने मुझे बुला लिया आज, और गुरु माँ के चरणों में ही बैठा हूँ, गुरुदेव के चरणों में बैठा हूँ, तो यहाँ से कुछ बोलना करने का मेरे हक में कुछ नहीं रहता है। लेकिन कुछ ऐसी मेरी जो भावना है कि मैं गुरुदेव की कुछ हाजिरी भरूँ कुछ रचना पढ़ के। लेकिन इससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा कि गुरु के पास अगर मैं तबला सीखता हूँ या नृत्य सीखता हूँ या गाना बजाना कुछ भी सीखता हूँ, तो केवल वो तबला या नाच नहीं सिखाते हैं, न जाने जीवन के कितने पक्ष को लेकर वो हमको एक सांचे में डालते हैं, और उस ढांचे में हम ढल जाते और हमारी ज़िंदगी बन जाती है। वैसे ये गुरुदेव जिनके सानिध्य में मैं अविरत रहता हूँ, न जाने कितनी पलों के साथ मेरा रहना होता है, और गुरु जैसा शब्द अजर अमर होता है। कोई चला गया, कुछ नहीं, न जाने उनकी सांसें अविरत हमको मिलती रहती होती हैं। तो मैं गुरु माँ की आज्ञा चाहूँगा कि कुछ रचनाएं जो नर्तन की है मैं पढ़ना चाहूंगा। आ गया है। ता तित्ता त्रकधिन ना, इको मत देना भाई, फीडबैक दे देना। ता तित्ता त्रकधिन ना धिन धागे न धा तित धा धा ति धागे न धेना तथेना धेना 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 तथा धा धा धिन जय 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 जगतपति जगदाता,
दया निधान दिगंबर अमर अनादि देव हरत दुख जय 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 महादेव शंकर सुर नर मुनि जन धरत ध्यान जप भस्म अंग चोला व्याघांभर भूषण भुजंग लल्लाट अरद चंद मुंड मांड गल लपट फणी डिम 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 कत बाजत डिमर धागट तक धम गट तक धाधि टांधा कत धा तकिट दिन धा तकिट दिन धा तकिट दिन धाम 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 फम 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 फुम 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 कत फन न न न न न न नाग फणी धटर झग झगाट लल्लाट अरत चमके झगमग जटा गंगधर गरज गरज निकसी ले तरंग जटा गंगधर धर र र र र धागट तक धम गट तक धा गट तक धम गट तक धा धा गट तक धा धा गट तक धा धा गट तक धा जय अमरनाथ जय उमानाथ जय गंग नाथ जय विश्वनाथ जय त्रिपुरारी त्रिलोचनधारी नीलग्रीवा त्रिरेखाधारी सुंदर भरधर लीकर झारी पुष्प नवेद चढ़ायो वारी कामनाथ कीली बलिहारी अंतर ध्यान धर्यो त्रिपुरारी तू ही तारण नया हमारी जपू नाम तेरो रटु नृत्यकारी थई थई ता धै धै ता धै ता धै तत् धै तत् धा अतिट धा अतिट धाति धा आ धा धाति धागे न धाति धा धा न धा धा तिट ता तिट धागे दिग नगे ता न डा न नगे तिट नग न नग न दिकट धा र क दिकट धा ट धा तिट धा न धा न धा गगे तिट धा क ता न क तिट ता क ता क तिट ता क ता क ता क ता क ता क तिट ता न दिकट धा र क दिकट धा ट धा न धा tadan dha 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 tadan dha dha didina na dha tadan dha tadan dha kat dha gagana na tit dhan dhan nagana dikit dha saga dikit dha tadha tit dhan dhan dha gaga tit dha katana ga tit taka taka tit taka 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 tit tan dha tadan dha tadha dha tadan dha kat dha gagana na tit dhan dhan dha gagana na tit dha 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 धाट धान धा कत धा कत धा कत कत धा कत धान धान धा कत धान धान धा कत धा कत धा कत कत धा कत धान धान धा कत धान धान धा आ कत धा कत धा कत कत धा कत धान धान धा कत धा धान धा गदन धागे न धागे तेट कट धा धा गत गधन धा ति धा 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 तथा धा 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 तिन्ना तिट किट ता के तिट ता एक परन और धा धा तिट त्रग धे ता ते इट ग त ग दि ग न धा ग न धा ग दि ग न धा ग न धा ग दि ग न धा ग न धा ग न धा ग दि ग न धा ग न धा तिट धा धा तिट धा तिट धा गे दि ग न तिट क त के ड न तर गड तक ता के न धा तिट धा तिट धा धा तिट धा तिट सबको नमस्कार और मैं बड़ा गौरंग को धन्यवाद करता हूँ कि एन केन प्रकार से मुझे बुला लिया और मैंने गुरुदेव की हाजिरी भी लगा दी। जय हो। नमस्कार मंचस्थ महानुभावों, आदरणीय पूज्य अम्मा जी, राजेश भाई, राकेश भाई, हरीश भाई, गौरंग भाई, केदार भाई, नारायणी बेन,
અને સૌ વિદ્યાર્થીઓ પ્રેક્ષકો, સૌથી પહેલાં તો બધાને, આપણને બધાને ખૂબ ખૂબ અભિનંદન કે MS યુનિવર્સિટીનું નામ બહુ જ હતું વર્ષોથી, તે આપણે બરકરાર રાખ્યું છે અને એ જ એમાં આગળ વધીએ છીએ અને A પ્લસ સુધી પહોંચ્યા છીએ. પહેલાંના વખતમાં આવું A પ્લસ કે હતું નહીં કદાચ, પણ નામ બહુ જ હતું MSનું નામ વિદેશોમાં પણ, અને એ જાળવી રાખ્યું છે અને વધારે આગળ વધ્યું છે. એટલે હજી ઘણા બધા પ્લસ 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 અંદર મળે એવી મારી શુભેચ્છા છે અને ઈશ્વરને પ્રાર્થના છે. અને એ બધું તમે આ જનરેશને કરવાનું છે તે જરૂરથી કરશો એવી આશા છે. આપણે વાઇબ્સની વાત કરતા હોઈએ છીએ, આ ફેકલ્ટીમાં જે ગુરુઓ આવી ગયા, સક્સેનાજી, શુક્લાજી, પછી માર્કંડભાઈ ભટ્ટ અને જેટલા જે ડિપાર્ટમેન્ટમાં બધા ગુરુઓ ની કક્ષાના જ બીજા જે ટીચરો હતા કે એ બધા જે કહીએ તે, એ બધાના વાઇબ્સ, ઓજ, આભા, એમનો પ્રકાશ અત્યારે પણ છે, એમના આશીર્વાદ છે, એટલે આ બધું થઈ રહ્યું છે. અને ખાસ તબલા ડિપાર્ટમેન્ટ, ભાઈ ગૌરાંગ અને આખું તબલા ડિપાર્ટમેન્ટ અને રાજેશભાઈ ફેકલ્ટી ઓફ પરફોર્મિંગ આર્ટ્સ ને ખૂબ ખૂબ અભિનંદન આપું છું કે આ એક બહુ મોટું, બહુ જ સરસ કામ કર્યું છે. એક વર્ષનો આખો પ્રોગ્રામ, એટલે મહાસમારોહ કર્યો છે એમણે, અને આ કલાનગરીને શોભે એવું કામ છે. કલાનગરીને પણ એ જે ટાઇટલ છે આપણું એ પણ જાળવી રાખવાનું છે, એમાંય જરા ઊંચ નીચ ના થાય. ભૂતકાળમાં એ બહુ જ સમૃદ્ધ કલાકારો અહીંયા આવ્યા છે વડોદરામાં અને કલાનું પ્રદર્શન કર્યું છે, તો આ ફેકલ્ટી એ ધમધમાટ હજી ચાલુ રાખશે અને નેશનલ લેવલ સુધી આપણું નામ જશે, આપણા કલાકારોએ કરશે. ખાસ તો ભાઈ ગૌરાંગને માટે મારે એ કહેવું પડશે કે એણે ત્રણ કાળ, ત્રણ જનરેશન્સને જોડે લઈને ચાલે છે, ભૂતકાળ, ભવિષ્યકાળ અને વર્તમાન તો છે જ. એણે અમને બધાને જોડ્યા, યાદ કર્યા અને ખાલી ઉપર છેલ્લું નહીં, એણે બહુ પ્રેમથી અમને યાદ કરીને બોલાવ્યા છે. પ્રોગ્રામ આખો સમારોહ ચાલુ થતાં પહેલાં ફોન પર બધી ડિટેલમાં વાત અને પહેલેથી આમંત્રિત કરી રાખ્યા, પછી દરેક વખતે રિમાઇન્ડર. અને એટલું સરસ એમણે ડિઝાઇન કર્યું છે કે એમના જે સ્ટુડન્ટ્સ કે કમિટી મેમ્બર્સ, એમના રેગ્યુલર ફોન આવી જાય આગલા દિવસે અને રેગ્યુલર રાજેશભાઈના મેસેજ આવી જાય કે આ પ્રોગ્રામ છે, ઓનલાઈન છે અને ઓન ધ સ્ટેજ છે. એટલે આ બધું બહુ જ આનંદ આપે એવું છે. હંમેશા એવી ઈચ્છા રહી છે કે આ ફેકલ્ટીનું ખૂબ નામ થાય. હું ભણતી હતી ત્યારે ફેસ્ટિવલ્સ અમે ફેકલ્ટીના કરેલા માર્કંડભાઈ ભટ્ટે, હશે તમને ખ્યાલ, પછીથી એ નથી થયું કન્ટિન્યુઅસ. તો એ વીક લોંગ, એક અઠવાડિયાના આખા ફેસ્ટિવલ થતા હતા તે વખતે. તો હું આશા રાખું કે ફરીથી એવા મોટા સમારોહ અને એટલું સરસ કામ થાય, આપણા કલાકારો ગજવી દે બધી જગ્યાએ. આખા ઇન્ડિયામાં લાગવું જોઈએ કે વડોદરા ફેકલ્ટી ઓફ પરફોર્મિંગ આર્ટ્સમાં વડોદરા જઈએ તો આ ફેકલ્ટીની મુલાકાત લેવી પડશે અને એવા ટાઈમે જઈએ કે જ્યારે ત્યાં આ કલાનું પ્રદર્શન થતું હોય. એટલે ભાઈ ગૌરાંગને હું ખૂબ ખૂબ અભિનંદન આપું છું અને ખૂબ ખૂબ આભાર માનું છું કે એણે અમને બધાને યાદ કર્યા અને આટલા પ્રેમથી આમંત્રિત કર્યા છે. તો બિગ થેન્ક યુ એન્ડ વિશ યુ ઓલ ધ વેરી બેસ્ટ તમને બધાને, સ્ટુડન્ટ્સને. અને આ ગુરુજી જે તે વખતે હતા, હું કંઈ તબલા શીખી નથી, પણ એમને જ્યારે કેમ્પસમાં અહીંયા હાલતા ચાલતા જોઈએ તો એ પર્સનાલિટી એમની મારી આંખ સામે આમ એકદમ જાણે હમણાં જ હસતા હસતા આવશે અથવા તો હમણાં જ જોયા હોય એવું આ બધા ગુરુજનો ફરતા હોય એવું. અને
એ બધા એટલી મોટી પર્સનાલિટી હતા અને એટલા સિમ્પલ હતા, ડાઉન ટુ અર્થ, એટલા સરળ. પણ તોય એમને સામેથી જોઈને, સામેથી બોલતા જરા સંકોચ થતો, પણ એટલા પ્રેમથી બોલાવે ને એવી હળવાશથી વાતો કરે કે આપણો સંકોચ બી દૂર થઈ જાય ને આપણે નિખાલસતાથી એમની જોડે વાત કરી શકીએ. તો અત્યારે પણ એમના આશીર્વાદ, અને અત્યારે એમની હાજરી બી છે અહીંયા, અને એમના આશીર્વાદ આપણા સૌની ઉપર છે અને હંમેશા રહે. ધન્યવાદ. અનેક અનેક આભાર જુથિકાજી. તમે આ ફેકલ્ટીનો જે સમૃદ્ધ ઇતિહાસ, આપના વિદ્યાર્થી કાળથી લઈને પહેલાંથી પણ જે તમે જણાવ્યો, આજના વિદ્યાર્થીઓને ખૂબ જરૂરી છે કે આ ફેકલ્ટી, જેમ હંમેશા અમારા ડીન વાત કરે છે કે 1886થી અને ત્યારથી જે એક સમૃદ્ધ કાળ આ ફેકલ્ટીએ જોયો છે, અનેક ગુરુઓ એ અહીંયા સેવા આપી છે, એવા ગુરુઓની નિશ્રામાં આ અનેક સેવાનિવૃત્ત થયેલા જે ગુરુઓ પણ છે એ પણ શીખ્યા છે, અને એ લેગેસી આગળ પણ પાસ ઓન થઈ છે. અને એમાં આપણે અનેક નામ લીધા છે, અને ઉપરાંત અનેક નામ બીજા પણ છે કે જે કદાચ આજનો વિદ્યાર્થી નથી જાણતો, પણ આ લેગેસી સ્ટીલ કન્ટિન્યુઝ. એટલે વી ડુ નોટ એક્ઝિસ્ટ ઇન આઇસોલેશન. None of the teachers teaching here are existing in isolation. They all carry the legacy of the great gurus who have taught here, and we have learned from them. So it is a wonderful atmosphere out here, and you are privileged to be part of this beautiful faculty and this wonderful, wonderful university, now with A plus grade, and you can have a great pride in it that we have studied from the Maharaja Sayajirao University of Baroda. So with these words, we come to the official end of this function, and I invite Dr. Ami Pandya for the vote of thanks. Thank you, Darshan. Namaskar. On behalf of the Department of Dance and Department of Tabla, for the occasion of Professor Sudhir Kumar Saxena Janma Shatabdi Mahotsav, we are very thankful to the dignitaries, Miss Shalini Agarwal, Honorable Municipal Commissioner, and Professor Dr. Vijay Srivastav, our Honorable Vice Chancellor, Maharaja Sayajirao University of Baroda. They have sent their good wishes to all of us. I am very, very thankful to respected Ammaji, our own Harish sir, Jyotika ben, Narayani ben, and we have one syndicate member over here, Chetan Somani sir. Thank you so very much. Your presence is noted. And all the other dignitaries who are here, and our I'm not able to see, but any former our staff and the students, thank you so very much. Darshan. I request all the dignitaries to kindly take their positions in the Sabhagra for the cultural evening. Remember, this is a monthly music concert, and we have invited wonderful artists this evening. We also acknowledge on behalf of the Faculty of Performing Arts the presence of Mr. Jay Kramer.
kindly good round of applause for the Fulbright scholar, Jay Kramer from United States of America. He has been associated with the Department of Vocal Music for years now. For many of the occasions, he has been here and he has been associated with the present head of the department and the dean and the university as a whole. So we acknowledge your presence and thank you very much for being here. I hope you are enjoying this evening. Yeah. I also welcome Swati Madam. So now the second part of our program, and that is performances of this evening. And we have two wonderful performances, one in tabla solo by Sri Vishal Gori. He is the disciple of Pandit Yogesh Samsi and alumnus of the Department of Tabla. The first performance, a tabla solo, and then we have a Kathak performance, and students have participated in this two-day workshop of Kathak conducted by renowned dancers and also a faculty member with Banaras Hindu University, BHU, Dr. Vidhi Nagar, and she is a disciple of Professor Purnima Pandey and a former head of Department of Dance at BHU. She conducted the workshop for a couple of days and now she is going to perform along with her research scholars this evening. So let us welcome Vishal Gori. And he'll be accompanied by Jayesh Makwana on harmonium, disciple of Shri Kumar Pandya, and also student of Department of Indian Classical Music, Vocal, Faculty of Performing Arts. Both young artists of this evening shall regale the audience. सभी से गुजारिश है कि थोड़ा थोड़ा आगे आइए थोड़ा आगे आइए जगह काफी है पीछे और लोग सम्मिलित हो सकते हैं इस कार्यक्रम में आइए जो पीछे हैं वो आगे आइए आगे आने में कोई बुराई नहीं है पीछे जाने में ही बुराई होती है हाँ जी आगे आ जाइए मैं गुजारिश करना चाहूँगा धनंजय और जयदीप आप आगे आइए और हमारे आज के कलाकार का स्वागत कीजिए आइए Young faculty members of Department of Tabla honoring the artist of the evening. Aur ab Jayesh Makwana harmonium par.
थैंक यू विशाल, अब मंच आपका है. આપ બધાને નમસ્કાર. હું તાલ તીન તાલ વગાડવાની કોશિશ કરીશ અને જન્મ શતાબ્દી મહોત્સવ નિમિત્તે આ મને ચાન્સ મળ્યો એના માટે થેન્ક યુ સર અને ફેકલ્ટીને બી થેન્ક યુ. ઇજાજત સર.
एक कायदा प्रस्तुत कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ। वैसे ये कायदा केदार सर से मुझे मिला था और कंपोज किया था सक्सेना सर ने।
खान साहब का है, मैं कोशिश कर रहा हूँ। Thank you.
खान साहब का रेला है, मैं कोशिश करता हूँ, कायदा है ना।
જૈન સાહેબ કૃત તકત તકત ધજે કૃત ધજે કરતા તકત ધજે કૃત તકત ધાંડા ધાધી કૃત ધાધી ના કૃત ધાધી કૃત ધજે કૃત તકત તકે ના કૃત ધજે કૃત તકત ધાંડા તકત તકે ના કૃત ધજે કૃત તકત તકત તકે ના કૃત ધજે કૃત તકત ધાંડા કૃત તકત તકત ધજે કૃત ધજે કરતા Thank you.
कुछ कहना शेष नहीं है, आपकी तालियों ने बहुत कुछ कह दिया है और जिस तरीके से आपने बजाया है, एक समा बांध लिया है, बहुत बहुत आभार। और ऐसे ही आप फैकल्टी आते रहें और इस तरीके से कार्यक्रम करें और हमारी जो यंगर जनरेशन है, जो बच्चे नए सीखने वाले हैं, उनको एक प्रेरणा और इंस्पिरेशन प्रोवाइड करें। थैंक यू विशाल एंड जयेश, थैंक यू वेरी मच। आज की संध्या का जो दूसरा कार्यक्रम है वो है कथक नृत्य से जुड़ा। बहुत ही सुंदर कथक नृत्य पेश होने जा रहा है। 5-7 मिनट में हम, जैसे ही मंच की तैयारी हो जाती है, हम कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। आप सब यहीं रहिएगा, कहीं भी जाइएगा नहीं। आपको एक विशिष्ट कथक की प्रस्तुति यहाँ पर होने जा रही है डॉक्टर विधि नागर और उनके शोधार्थी विद्यार्थियों के माध्यम से। मंच शीघ्र ही तैयार हो जाएगा, तब तक मैं डॉक्टर विधि नागर की टीम से, जो संगीत का संयोजन कर रहे हैं, उन्हें हमारे साउंड टेक्नीशियन के पास मैं बुलाना चाहता हूं ताकि वो अपनी व्यवस्था उस हिसाब से कर दें। मैं सभी आमंत्रित मेहमानों से गुजारिश करूंगा कि आप अपना स्थान ग्रहण करें। कुछ ही पल में हम इस कार्यक्रम को आपके समक्ष लेकर के आएंगे। मंच शीघ्र ही तैयार हो रहा है। विद्यार्थियों की जानकारी के लिए बताता हूं कि जब
नाटक में एक दृश्य से दूसरा परिवर्तन होता है और वो अगर प्रेक्षकों की नजरों के सामने जब होता है तब उसको कहा जाता है एविस्टा। जब आपकी नजरों के सामने कुछ और था और अब ये शीघ्र परिवर्तन हुआ जहां पर ब्लैकआउट की आवश्यकता नहीं होती और तुरंत आपकी सामने ही हो जाता है तब उसको कहते हैं कि एविस्टा। इस सभागृह को एयर कंडीशनिंग की बहुत ज़रूरत है और अगर हम बार बार ऐसे कार्यक्रमों में मिलते हैं, इतने लोग जमा होते हैं, तो मुझे लगता है कि अब जब हमें यूनिवर्सिटी में ए प्लस ग्रेड मिल ही गया है तो कहीं कुछ प्रावधान हो तो सबसे पहली प्रायोरिटी इस सभागृह को दीजिए। ऊपर प्ले बॉक्स तो एयर कंडीशन हो चुका है, वंडरफुल। थैंक यू सो मच। शीघ्र अगर हो जाए तो ये कार्यक्रम का उत्साह और भी बढ़ जाएगा। इस संध्या की कथक प्रस्तुति में डॉक्टर विधि नागर द्वारा जो प्रस्तुत की जाएगी और उनके शोधार्थी विद्यार्थी जो इन दो दिनों के वर्कशॉप में आपके साथ भी रहे, तो सबसे पहले पुष्प की अभिलाषा माखनलाल चतुर्वेदी की सुप्रसिद्ध कविता, उसके बाद शिव पंचाक्षरी स्तोत्र, फिर पारंपरिक तीन ताल, कजरी, तराना और अंत होगा एक सुंदर गजल से। विविध आयाम है इस कथक नृत्य के और सर्वप्रथम मैं आमंत्रित करना चाहूँगा डॉक्टर विधि नागर, एसोसिएट प्रोफेसर
डिपार्टमेंट ऑफ डांस बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी. उनका स्वागत करने के लिए मैं निवेदन करूंगा डॉक्टर अमी पंड्या और डॉक्टर स्मृति वाघेला. पहले कार्यक्रम और फिर हम सम्मान करेंगे. पुष्प की अभिलाषा, जैसे मैंने बताया माखनलाल चतुर्वेदी की कविता, चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूंथा जाऊं, चाह नहीं प्रेमी माला में बिंद प्यारी को ललचाऊं, मुझे तोड़ लेना वनमाली उस पथ पर देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पर जावे वीर अनेक. पुष्प की अभिलाषा डॉक्टर विधि नागर. A flower speaks that he has no desire of being untwined, pleasured or being presented to another, showered in a king's last rites, and not even to be offered on heads of God and feel privileged, but has a desire to be placed on the path of brave soldiers who sacrifice their lives for their motherland. Now presenting Matrabhumi.
कहानियों का रंगमंच हम देखते आए हैं। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कविताओं को भी किस तरीके से नृत्य शैली में, और वो भी शास्त्रीय नृत्य शैली में ढाला गया है। डॉक्टर विधि नागर ने इस परफॉर्मेंस को ओटावा कनाडा ऑन द ओकेजन ऑफ 72nd रिपब्लिक डे सेलिब्रेशंस में उन्होंने किया था, जब वो ICCR न्यू दिल्ली द्वारा वहाँ भेजी गई थी। तो बहुत सुंदर प्रस्तुति। अब हम आगे बढ़ते हैं शिव पंचाक्षरी स्तोत्र, जो प्रस्तुत किया जाएगा सुश्री अपराजिता पटेल, सुश्री अदिति थपलियाल, श्री अमृत मिश्रा एवं श्री शिवम शुक्ला द्वारा। नमः शिवाय। ओम
नमस्कार। सबसे पहले तो माफ़ी मांग लूँ, दर्शन भाई से माइक मैंने ले लिया। आप सभी का बहुत बहुत आभार, इतने व्यस्त समय में से आप समय निकाल कर आए। नारायणी बहन और मैं बहुत लोगों को नहीं भी जानती हूँ, लेकिन सभी को मेरा सादर प्रणाम, आभार व्यक्त करती हूँ और बहुत सारी बधाई और साधुवाद देती हूँ अध्यक्ष प्रोफेसर राजेश केलकर जी को, प्रोफेसर गौरांग भावसार जी को, इतने बड़े महायज्ञ के लिए और उसमें एक छोटी सी आहुति देने के लिए मुझे भी बुलाया, याद किया। मैं कितना सौभाग्यशाली महसूस कर रही हूँ बता नहीं सकती, क्योंकि ये वही स्थान है जहाँ कितने बड़े बड़े लोगों ने गाया है, बजाया है और अपना नृत्य प्रस्तुत किया है। वहाँ खड़े होने को मिल रहा है और आप लोगों ने यह सौभाग्य दिया। मैं तहे दिल से यूनिवर्सिटी का, संकाय का और नृत्य विभाग के सभी टीचर्स का बहुत आभार व्यक्त करती हूँ। स्मृति बहन, अमी बहन, प्रीति, ध्वनि,
नारायणी बहन आप भी आए, बहुत अच्छा लगा, सारे विद्यार्थियों को और जो बाहर से गेस्ट आए हैं उन सभी को। सबसे पहली प्रस्तुति के बारे में दर्शन भाई ने बताया ही था, इसके बाद आपने शिव पंचाक्षरी देखा, अब कथक नृत्य की कुछ बारीकियां, परंपरागत कथक। लेकिन उसके साथ ही मैं ये बहुत बताना ज़रूरी समझती हूँ कि जो आप रिकॉर्डिंग सुन रहे थे, इसमें हमारे वो सभी सहयोगी थे जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में मेरे साथ काम करते हैं। गायन पे थे डॉक्टर इंद्रदेव चौधरी, तबले पर डॉक्टर अमित ईश्वर, सितार पर डॉक्टर आनंद मिश्रा, फ्लूट पर डॉक्टर ज्ञानेश ग्यावाली और सारंगी पर डॉक्टर अनीश मिश्रा जी। वो आज मेरे साथ तो नहीं है, लेकिन मैं यहीं से उनका आभार व्यक्त करती हूँ, क्योंकि इतने सुंदर रिकॉर्डिंग हम लोगों को हमारे सहयोगी से ही प्राप्त होती है, जिसको आपके सामने प्रस्तुत किया था। और ये रिसर्च स्कॉलर्स हैं डांस डिपार्टमेंट के, आपका आशीर्वाद मिलेगा तो आगे और अच्छा करेंगे, बहुत आभार। और तीसरी प्रस्तुति परंपरागत कथक नर्तन, जिसमें कुछ थाट के लखनऊ घराने के अंदाज, परनामद, गणेश परन, कुछ परमेलू, चक्रधार, मिश्र जाति इत्यादि लड़ी गत का अंदाज थोड़ा लखनऊ का होगा, जिसमें एक आपको तलवार की गत भी देखने को मिलेगी, आपको उम्मीद है अच्छा लगेगा। या हम लोग कुछ जो हम लोगों ने अपने गुरु से सीखा है वो आपके समक्ष प्रस्तुत करते हैं। Dr. Vidhi is a performer, teacher, academician, choreographer, and author of several books. She has been a promising artist of Kathak and now a wonderful academician at the Banaras Hindu University. Dr. Vidhi Nagar is technically versatile and immaculately proficient and expert in the realm of Kathak. She has specialized in Bhava elements of Kathak dance. Since the past few years, she has been deeply involved in reviving the Baitriki style of traditional Kathak. More about her in between. My job is to bring to you what she is doing. And now her presentation, Paramparik Kathak Teen Taal.
Thank you.
ગણેશ Get it out.
Friends, are you enjoying the performance? A good round of applause for the dancers. This is the kind of connect we want between universities and university departments, where our Department of Dance and Department of Dances Kathak interact creatively. And I think Department of Tabla became a mediator in bringing Dr. Vidhi Nagar and her research scholars to this department for a wonderful performance, and also the workshop, and Department of Dance of our faculty is a collaborator in this wonderful journey. Ladies and gentlemen, now we come to the next performance, and that is Kajri. कितने लोग जानते हैं कजरी क्या है? मैं बच्चों में से पूछना चाहता हूँ कि कजरी क्या होता है? कजरी कहाँ से है? कोई बता पाएगा कि कजरी ये फॉर्म कहाँ से है? जी, अच्छा बताया आपने कि ये उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता है, और न केवल ये गीत है, फोक सॉन्ग है, लेकिन ये लोक नृत्य भी है। और उत्तर प्रदेश से भी मिर्ज़ापुर करके जो जगह है, वो मिर्ज़ापुर से ये बिलोंग करता है, और इसके पीछे एक छोटी सी कहानी है। ये थोड़ा ब्रीदर ले रहे हैं डॉक्टर विधि नागर। तब तक मैं बता दूं कि ये शुरुआत हुई मिर्ज़ापुर में, एक राजा कांति नरेश हुआ करते थे, और उनकी बेटी कजली नाम था उसका, कजली नाम था, वो अपने पति के वियोग में इतनी रही, और ये हाँ सावन भादो, ये मॉनसून का सीज़न था, तब वो विरह अनुभव कर रही थी, और इस विरह में वो जाकर के, ये लोक कथा ये कहती है कि कजमल करके एक देवी हुआ करती थी, और कजमल देवी के चरणों में जाकर के उन्होंने पुकारा कि मेरे पति को, पति से मेरी मुलाकात करवा दो, उन्हें यहाँ वापस भेज दो, जो दूर दराज गाँव देश में कहीं काम करने गया है। तब ये जो उसकी पुकार थी, ये कजरी सॉन्ग्स में परिणित हुई, और उसमें से ये कजरी पूरा जो ये लोक नृत्य है वहाँ से शुरू हुआ। आप जानते हैं कि शास्त्रीय तौर पर नाट्यशास्त्र ये कहता है कि जब श्रृंगार रस है और रति भाव है, तो श्रृंगार के कितने प्रकार हैं, कोई बताएगा? डांस का स्टूडेंट बता सकता है, थिएटर का स्टूडेंट बता सकता है, दो, कौन कौन से दो? संभोग और विप्रलंब। तो यहाँ पर जो है वो क्या हो सकता है? विप्रलंब। तो कजरी आपके सामने प्रस्तुत है, बरसन लागी बदरिया रूम झूम के, हाँ विप्रलंब से संयोग वहाँ पे। अपराजिता, अदिति और डॉक्टर विधि नागर कजरी लेकर के आपके सामने प्रस्तुत हो रहे हैं, आइए।
Room, a room, a room.
बहुत ही सुंदर प्रस्तुति, और प्रस्तुति के साथ साथ हम नहीं जानते हैं कि किसने गाया है, लेकिन जिन्होंने भी गाया है बहुत ही सुंदर गाया है। जिस तरीके से कि फोक शैली में गाना चाहिए, वो आवाज़ और वो जो रस्टिक रॉ वॉइस जो है उसकी क्वालिटी है, टोनल क्वालिटी आपने जैसे सुनी कजरी में, वो बिल्कुल ही उपयुक्त है। तो हम उस कलाकारा का भी अभिनंदन करते हैं जिन्होंने इस कजरी को बहुत सुंदर तरीके से गाया है। एक बार ज़ोर से तालियां बजा दीजिए, उन तक पहुंच जाएंगी। अब हम आगे बढ़ेंगे तराना की ओर। अमृत मिश्रा और शिवम शुक्ला लेकर के आ रहे हैं तराना। आप जो अभी कथक नृत्य देख रहे हैं उसमें आपको कहीं ब्लेंड नज़र आ रहा होगा कि ये न केवल जयपुर घराना है, लेकिन उसमें आपको लखनऊ घराना भी यहाँ पर उसकी झलक भी देखने को मिल रही है। आप जानते हैं कि कथक के मुख्यतः कितने घराने हैं? 3, 4, 5। जयपुर, बनारस, लखनऊ, रायगढ़ और देवगढ़। इस घराने को मैंने शायद बहुत अच्छे से नहीं देखा है, मैंने सिर्फ ये 4 घरानों के बारे में सुना है, और ख़ास करके 3 मुख्य घराने हैं, और ये चौथा जो है वो रायगढ़ घराना है, है ना। और जो लखनऊ घराना है वो औध के राजा के समय में शुरू हुआ था, और उसके बाद कोई बता पाएगा कि जो इसका अभिनय का अंग है वो किस घराने में है सबसे ज़्यादा कथक में? लखनऊ में। लखनऊ में जो अभिनय का पक्ष है वो बड़ा स्ट्रांग है, और मुझे ध्यान पड़ता है कि उस समय ठाकुर प्रसाद जी ने इसकी शुरुआत की थी, कि और वो उसके कनौसियर माने गए, वो उनके बहुत बड़े गुरु माने गए हैं, और उन्होंने ये जो बैठक भाव है और अभिनय का पक्ष है उस पर बहुत काम किया था। मैं थोड़ी बहुत जानकारी और बातें इसलिए भी कर रहा हूँ कि हमारे नृत्यकार तब तक तैयार हो सकें और मेरा भी थोड़ा रिविज़न हो जाए कथक के बारे में। रेडी? चलिए, आप ही का इंतज़ार है। आइए, अमृत मिश्रा और शिवम शुक्ला तराना लेकर के आ रहे हैं। Thank you.
अब शेष रह गया है एक प्रस्तुति जो मैंने कहा था कि अंत में गजल पर एक नृत्य होगा कथक शैली में, लेकिन हमारे नृत्यकार कुछ 3-4 मिनट का वक्त लेने वाले हैं, तो तब तक आपको मुझे सुनना पड़ेगा। अम्मा जी है ना, सबसे पहले तो मैं हमारी जो आमंत्रित मेहमान हैं नृत्यांगना डॉक्टर विधि नागर, उसके बारे में कुछ कहना चाहूँगा। हमारे जो विद्यार्थी हैं उससे परिचित हो, जैसे मैंने कहा कि वो बैठकी स्टाइल जो है पारंपरिक कथक की, उसमें उनका काम ज़्यादा है और उसमें उन्होंने काफ़ी सारे इनोवेशंस किए हैं। डॉक्टर नागर इज़ अ रिकॉग्नाइज्ड एकेडमिशियन, टीचर एंड परफॉर्मर। शी कंटिन्यूज एज ऑलवेज टू डेडिकेट हर लाइफ एंड पासिंग ऑन हर टैलेंट टू द यंगर जनरेशन। शी फर्मली बिलीव्स इन एंड अर्नेस्टली स्ट्राइव्स टू प्रोवाइड देम विद ऑल दैट शी हैज रिसीव्ड फ्रॉम कथक। शी गॉट ट्रेन्ड अंडर लेट सुभाष Dikshit, also trained under Mrs. Deepa Deva and Dr. Beena Singh, and received a vast treasure of knowledge about both gharanas, the Lucknow and Jaipur gharanas of Kathak. Professor Purnima Pandey has been her guru and mentor, and she has been trained under her also. She has been blessed by the living legend, now no more but always will exist because of his wonderful dance. We all have fond memories of the legend Padma Vibhushan Pandit Birju Maharaj. Padma Vibhushan, Dr. Kanak Rele, Dr. Puru Dadhich and Kathak exponent Shri Jayant Kastuar, and has gathered highly intricate nuances of Kathak and Abhinay. Well, she has been received fellowships from Ministry of HRD, Government of India, and she has also received the Junior Research Fellowship Kathak Dance in the year 2000, and she has been also awarded the Sangeet Natak Academy Puraskar by the Government of Uttar Pradesh. Several awards, Girija Devi Samman by Uttar Pradesh Hindi Sansthan,
उत्तर प्रदेश संगीत नाटक एकेडमी एज आई सेड, आचार्य भरत इंटरनेशनल अवार्ड बाय काशी गुरुकुल सेवा न्यास वाराणसी, वुमेन्स अचीवर ऑर्गेनाइज्ड बाय सनबीम वुमेन्स डिग्री कॉलेज वाराणसी, शी इज ऑल्सो बीन फेलिसिटेटेड बाय रानी लक्ष्मीबाई सम्मान इन नृत्य ऑर्गेनाइज्ड बाय सुबह ए बनारस काशी वाराणसी, लेट रामदयाल धनोप्या सम्मान कला और संस्कृति एंड दिस वॉज गिवन टू हर बाय कादम्बरी जबलपुर, पंडित शंभु दयाल अवस्थी अवार्ड एंड दिस वॉज गिवन बाय अभ्युदया प्रकाशन एंड विकल्प लखनऊ एंड शी ऑल्सो रिसीव्ड एन अवार्ड इन इंटरनेशनल पेजेंट्स सेवरल टाइम्स एंड शी इज़ बीन ट्रैवलिंग टू मैनी अ कंट्रीज लाइक एज आई सेड कैनेडा, श्रीलंका, नेपाल, जर्मनी, USA एंड परफॉर्म्ड फार एंड वाइड. Dr. Vidhi Nagar has also been quite active at the best of the academic forums, and I know simply because I have been part of those committees, and she has always been with, work with UGC and CBSE and also National Testing Agency, and she has been an expert at various forums, at various universities, and been a very busy traveler, and she has been guiding a lot of students, research scholars, and she has brought along with her this four wonderful research scholars who are doing their doctoral thesis under Dr. Vidhi Nagar. She has also been involved with new experiments, years of research work and pondering puppets turned into live dancers named Kathaputli puppet dancers. And she's also experimented with in that genre. Now that Dr. Vidhi Nagar is ready with the last performance of the evening, and that is the performance on a ghazal, I rest my words for meanwhile, and here we bring to you ghazal Tum Na Samjhe Meri Nazron Ka Takaza Kya Hai. Aparajita, Aditi and Vidhi. Yes. नजर ऊंची कर दी दुआ बन गई, नजर नीची की तो हया बन गई, नजर क्या है तुम न समझे,
तुम न समझे मेरी नजरों का तकाजा क्या है, तुम न समझे मेरी नजरों का तकाजा क्या है, कभी जलवा हो कभी जलवा कभी पर्दा ये तमाशा क्या है, कभी जलवा कभी पर्दा ये तमाशा क्या है, तुम न समझे मेरी नजरों
साकी तेरे में खाने में रखा क्या है पर न साकी तेरे में खाने में रखा क्या है तुम न समझे मेरी नजरों का तकाजा मैं शीघ्र ही आमंत्रित करना चाहूँगा इस संध्या के सारे कलाकारों को मैं आमंत्रित करना चाहूँगा मंच पर डॉक्टर विधि नागर सुश्री अपराजिता पटेल सुश्री अदिति थपलियाल अमृत मिश्रा और शिवम शुक्ला आइए आ नहीं पाई थी बताने के लिए जो आप दोनों ने तराना किया था आप लोगों को जान के बहुत अच्छा लगेगा कि ये पद्मश्री पंडित बलवंत राय भट्ट जी जो कि पंडित ओमकारनाथ ठाकुर जी के पट शिष्य थे और बनारस में उन्होंने आजीवन सेवा दी काशी हिंदू विश्वविद्यालय में ये उनके द्वारा रचित भावरंग द्वारा रचित ये तराना था और ये जो गज़ल गाई थी ये डॉक्टर विजय कपूर जी ने गाई थी जो हमारे यहीं गायन विभाग में कार्यरत है और बाकी संगत कलाकार वही थे जिनका नाम मैंने पहले लिया था इस गज़ल में हम लोगों ने अदायगी के अंदाज़ को लखनऊ के अंदाज़ को दिखाया था जिसमें गते थी कई तरह के पलटे थे अगर आप लोगों ने ध्यान दिया होगा तो और दिया ही होगा आप सब विद्वान हैं यहाँ स्टूडेंट्स भी सब बहुत अच्छे हैं मैंने देखा ही कल से और आज तक में और आभार भी व्यक्त करती हूँ कि मुझे यहाँ कुछ अपनी बातें कहने का मौका मिला कुछ बच्चों के साथ साझा करने का मिला और अपने कार्यक्रम की छोटी सी एक प्रस्तुति देने का मौका दिया बहुत हृदय से आभारी हूँ गज़ल तो कहती है तुम न समझे मेरी नज़रों का तकाजा क्या है लेकिन हम सभी ने समझ लिया कि नृत्य का तकाजा क्या है आपके नृत्य ने बहुत कुछ कह दिया और आज की संध्या बहुत ही बेहतरीन हो गई जहां तबला पहले सुना और अब कथक मैं आमंत्रित करना चाहूँगा
हमारे कला संकाय के डीन डॉक्टर राजेश केलकर, प्रोफेसर गौरांग भावसार हेड डिपार्टमेंट ऑफ तबला, डॉक्टर अमी पंड्या और डॉक्टर स्मृति वाघेला, इन सभी को आमंत्रित करना चाहूँगा और मैं गुरु माँ को भी आमंत्रित करना चाहूँगा कि आप भी मंच पर आइए और डॉक्टर विधि नागर का सम्मान कीजिए। ये फैकल्टी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स डिपार्टमेंट ऑफ तबला की ओर से आपको सम्मानित किया जाता है इस संध्या जो आपने बहुत ही हसीन खूबसूरत बना दी है। डॉक्टर विधि नागर के लिए जोरदार तालियां और उनके कलाकारों के लिए भी जोरदार तालियां। मुझे ये बड़ा गर्व महसूस होता है, ध्यान से सुनिए, डॉक्टर विधि नागर हमारे भारतवर्ष की सबसे पहली डीलिट है जिन्होंने उन्होंने कथक में डीलिट पाई है, वह पहली उपाधि भारतवर्ष में दी गई है और ये उन्होंने इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय खैरागढ़ से प्राप्त की है। तो ये कोई छोटी उपलब्धि नहीं है कि उन्होंने डीलिट कथक में पहली नृत्यांगना, पहली एकेडमिशियन जिन्होंने ये उपलब्धि पाई है। अब मैं और हमारे जो कलाकार हैं उनका पुष्पगुच्छ और मेमेंटो से स्वागत और सम्मान के लिए बारी बारी से आइए सभी डांस डिपार्टमेंट से प्रीति ध्वनि तृप्ति आइए आइए। अमृत मिश्रा, शिवम शुक्ला, अदिति थपलियाल और अपराजिता पटेल, आप देखिए पटेल कहाँ कहाँ जाकर के बसे हैं, सिर्फ गुजरात में नहीं है। जोरदार तालियां। और अब मैं प्रोफेसर गौरांग भावसार, मैं दर्शन जी को भी विनती करूंगा कि वो साथ में विधि जी उन लोगों के साथ खड़े भी रहे। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आप अब आज भारत पाकिस्तान की मैच है बावजूद भी आज आप यहां हैं, तो सबसे पहले आपके लिए बहुत बहुत तालियां बधाई। और डिपार्टमेंट ऑफ तबला फैकल्टी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी बड़ौदा और डिपार्टमेंट ऑफ डांस की ओर से आज का यह नृत्य पर्व और तबला वादन आपने यहाँ प्रस्तुत हुआ। मैं दोनों ही जो कलाकार हैं वो उनका विशाल घोरी और जयेश मकड़ दोनों का मैं आभारी हूँ। पहले उन्होंने तबला वादन किया, उसके बाद विधि जी ने आपके सामने लगातार 1.5 घंटे से वो अपना प्रस्तुति दे रही है, उनके लिए एक जोरदार ताली बनती है, उनका भी मैं आभारी हूँ। और मैं आप सबको बताना चाहता हूँ कि ये जो काम है वो कोई छोटा मोटा सा काम नहीं, इसमें आप इसलिए भी सुनिए कि इसमें किन किन लोगों का हाथ है। मैं तो सिर्फ पर्दे के पीछे का व्यक्ति हूँ। सनातन सिंह, वासु परिख, आप सब लोग यहाँ रहे, सारंग डोडिया, राहुल रूपापरा, जयमिन सोलंकी, भाविन वाघेला, विमर्श दौड़किया, विप्रा ठाकर, कर्मज्ञा त्रिवेदी, दीपांशी गुप्ता, हर्ष चौहान और खुशबू शाह जो हमारे साथ डांस डिपार्टमेंट से वो है, वो जुड़ी हुई है, और इन सबके लीडर केवल और दीपांशी, वो दोनों इनके कारण ये सारा हुआ है कंप्लीट काम। हमारी रिसर्च स्कॉलर अक्षिता वाजपेयी और दैवत मेहता जो इस काम में जुड़े, और जो बाहर रंगोली लगी हुई थी वो मिलिंद डोडिया और देव पोपट
आपको मैं बताते हुए मुझे यानी हर्ष भी हो रहा है, खुशी हो रही है कि सुबह 5 बजे तक उन्होंने ये काम किया है सारा, और डिपार्टमेंट ऑफ डांस जो लगातार 2 दिन से खड़ा रहा, दिव्या मैडम, जिग्निशा मैडम, तृप्ति मैडम, द्युति मैडम, ध्वनि मैडम, प्रीति मैडम, और इन दोनों यानी सारी पूरी टीम को संभाल के रखने वाली अमी मैडम और स्मृति मैडम, और डिपार्टमेंट ऑफ डांस के हेड डॉक्टर राजेश केलकर, ये उनका मैं बहुत बहुत आभारी हूँ। अब मैं हमारे संकाई के डीन राजेश केलकर जी का आभारी हूँ, अब वो उनकी दूसरी भूमिका है, वो उनका आभारी हूँ। मेरे डिपार्टमेंट के डॉक्टर राज केदार मुकादम जी, जयदीप लकुम, धनंजय वेकरिया जी और दीपक सोलंकी जी, उनका मैं आभारी हूँ। अजय अष्टपुत्रे सर का आभारी हूँ, उनकी नादुरुस्त तबीयत होने के कारण वो आ नहीं सके, लेकिन उनका भी मैं आभारी हूँ कि ये सारा जो कार्यक्रम बना है ये वो ये सारे लोगों के बिना बहुत ही मुश्किल है। और आज हमारे बीच हमने एक प्रण भी लिया है साथ में कि हमारे जितने भी भूतपूर्व टीचर्स हैं यानी इस फैकल्टी को जिन्होंने बहुत ज्ञानवर्धन किया है हम लोगों को सबको, ऐसे सारे टीचर को यहाँ बुलाना और उनका सम्मान करना, अकेला डिपार्टमेंट ऑफ तबला नहीं कर रहा है, पूरी फैकल्टी कर रही है उनका सम्मान। पूरी फैकल्टी ने यह सोचा है क्रम कि ये सारे हमारे डिपार्टमेंट के जो टीचर्स हैं उनको बुलाया जाए, जब जब जो जो कार्यक्रम होगा डांस का होगा तो डांस डिपार्टमेंट के टीचर यहाँ आएंगे, वोकल का होगा तो वोकल के भूतपूर्व जो टीचर है रिटायर्ड हुए हैं उनका भी यहाँ सम्मान किया जाएगा। डिपार्टमेंट तबला सिर्फ होस्ट है लेकिन सारा जो कार्यक्रम है वो फैकल्टी के सारे डिपार्टमेंट मिलकर वोकल, इंस्ट्रूमेंटल, तबला, ड्रामा और डांस सारे मिलकर कर रहे हैं, और यही कामना कि यही ये जो सिरस्ता है वो चलता रहे। और मैं अभी साथ में मैं कमल भाई को यानी दीप्ति अमी मैडम और स्मृति मैडम को कहूँगा कि उनको पुष्पगुच्छ से सम्मानित करें, और हमारे दोनों नहीं है मैं और लगातार इतने दिनों से यानी जितने भी हमारे फंक्शन होते हैं उसमें दर्शन पुरोहित जी उनको वो हमारे साथ रहते हैं, वो अनाउंसर की तौर पर मैं राजेश सर को विनती करता हूँ कि वो उनका पुष्पगुच्छ से स्वागत करें, और हमारे त्रिवेदी काका और कल्पेश भाई दोनों ने भी बहुत अच्छा ये सारा, आइए दोनों अंदर आइए, उनके बिना भी ये पूरा अधूरा है। आप सब लोगों ने इतना उन दोनों का भी सम्मान मैं राजेश सर को कहता हूँ कि वो करे दोनों का, क्योंकि इनके बिना ये सारी चीज अधूरी है। कल्पेश भाई और हमारे त्रिवेदी काका हर हमेशा हमारे साथ रहते हैं। मैं सबका आभारी हूँ, हरीश सर का आभारी हूँ, ज्योतिका मैडम का आभारी हूँ, हमारी नारायणी बहन का आभारी हूँ, हरीश सर का आभारी हूँ, सबका आभारी हूँ कि वो आज आए। अंत में हमारे वाइस चांसलर साहब और हमारी चांसलर मैडम उन दोनों का मैं आभारी हूँ कि इन्होंने हमें सारी कई सारी सुविधाएँ कर दी। मैं कमल भाई को विनती करता हूँ कि राजेश सर उनका सम्मान करें। थैंक यू वेरी मच, आप सब लोगों का फिर से धन्यवाद करता हूँ। यूं ही बने रहिए हमारे साथ पूरे साल तक, आपको एक सारे बहुत सारे कार्यक्रम आपको आपके सामने प्रस्तुत होने वाले हैं। पद्मभूषण, पद्मश्री कलाकार, संगीत नाटक अकादमी अवार्डी, गुजरात गौरव पुरस्कार अवार्डी, ऐसे कई सारे कलाकार यहाँ आने वाले हैं और आपके सामने प्रस्तुत होने वाले हैं। आप सब लोग इसी तरह से जुड़े रहिए ताकि हमारी बड़ौदा की जो कला नगरी का जो हमें बिरुद मिला है वो हम उसको संभाल सके कम से कम। सबका धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, थैंक यू वेरी मच।